किसी भाई को चाहिए हो तो हमारे पास इंस्टॉलमेंट का भी पैकेज है। अच्छा, इंस्टॉलमेंट पे देंगे। इंस्टॉलमेंट का उम्र वगैरह क्या है, कुछ बताएंगे? यार ये अभी 2 हो रहा है। अच्छा, माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह से बेहतरीन चीज़। चेक कर लें भाई बकरा, कमर वगैरह भाई इसकी मैं अब ये चेक करा सारे देता सेल्फ पर हूँ। हैं, सेल्फ ये फीड चेक पर करें हैं भाई, सारे। ये बकरा है इनका। बछड़े वाली कमर हुई है भाई माशाल्लाह। सीना कैसा है भाई, और दांतों वगैरह में क्या है बॉस ये ये? अभी इसने तीसरा निकाला है। अच्छा, अभी तीसरा निकाला है इसने। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मन से बाहर खड़ा है। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू शेख कटल अपडेट। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो भाई इस वक्त मैं मौजूद हूँ शमसी गोट फार्म पे, और भाई माशाल्लाह से बकरे भाई आप लोग चेक कर सकते हैं। इनके इंतहाई खूबसूरत हेवी वेट के अंदर खूबसूरत चीज़ें मौजूद हैं। भाई से भाई मिलते हैं, उनसे रेट वगैरह भी लेते हैं। उसके बाद जो भाई एक एक बकरा आप लोगों को जो चेक कराते हैं, बकरों की गोलाइयाँ, हाइट, सारी चीज़ें आप लोगों को चेक करवाते हैं। बकरा मैं आप लोगों को निकलवा के दिखा रहा हूँ भाई। बकरा लेकर आ जाओ भाई, बकरा एक एक करके आप लोगों को चेक कराता है भाई। माशाल्लाह से बेहतरीन चीज़ चेक कर लें भाई। माशाल्लाह से भरा हुआ कैसा हो रहा है, हाइट वगैरह बकरी की आप लोग चेक कर लें। सीना वगैरह भी भाई मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ भाई। ज़रा सीने वीने पे हाथ ला कर चेक कराओ, सीना चेक कर लें भाई माशाल्लाह बकरे का। और हाइट वगैरह के अंदर भी अच्छा है। और भाई इसको जो है अभी बाल वगैरह उतरवाए हुए गर्मी की वजह से, ऐसे ही भाई? ऐसे ही ऐसे ही। अच्छा, क्या डिटेल वगैरह भाई इसकी कुछ बताएंगे? ये है कि बकरा अभी सेल्फ फीड पे है। अच्छा, ठीक है, और ये बकरा जो है भराई पे पलेगा पूरा साल। अच्छा, भराई शुरू हो गई है, मतलब स्टार्टिंग जैसे होती है गंदम, इसको स्टार्ट कर दी हमने भराई करना। सही है। इंशाल्लाह ताला पूरा साल इसको भराई भी पालेंगे। और अगर किसी भाई को चाहिए हो तो हमारे पास इंस्टॉलमेंट का भी पैकेज है। अच्छा, इंस्टॉलमेंट पे देंगे? इंस्टॉलमेंट का पैकेज है, भराई इंस्टॉलमेंट पे करेंगे। अच्छा, भराई जो है इसकी इंस्टॉलमेंट पे कर देंगे। और बकरा भाई चेक कर लें किस लेवल का ये बकरा है। माशाल्लाह फुल तैयार बकरा है। और अभी इसके अंदर और भराई करेंगे तो इसको क्या बनाएंगे भाई? बछड़ा बनाएंगे इंशाल्लाह वक्त बताएगा अल्लाह ने। चलो भाई इंशाल्लाह अगला माल दिखाता हूँ आपको। कर लें भाई, इनका जो है माशाल्लाह से सुल्तान बकरा है, और इसको मैंने निकलवा लिया। ये बकरा आप लोग चेक कर लें भाई, ये एंड लेवल की चीज़ है माशाल्लाह। और बकरे का फेस देख लें भाई माशाल्लाह। हाइट वगैरह आप लोग चेक करें, सीना देखें भाई बकरे का, सीना कैसा है भाई। और दांतों वगैरह में क्या है बॉस ये? अभी इसने तीसरा निकाला है। अच्छा, अभी अभी तीसरा निकाला है इसने। तीसरा निकाला। और ये भी जो है भाई सब इंस्टॉलमेंट पे होगा? सब बकरों पे वही। चलें भाई, इंस्टॉलमेंट के ऊपर भाई इसकी भराई वगैरह होगी। जिस भाई को भी समझ आता है, स्क्रीन पे भाई का नंबर चल रहा है, इनसे रब्ता कर लें भाई। ये माशाल्लाह से मैंने इनका जो है टाइगर बकरा निकलवा लिया है, ये चेक कर लें। बकरे जो है भाई माशाल्लाह से सारे एंड लेवल के हैं। और अच्छा, कुछ वजन का भी आइडिया देंगे हमें? ये इस वक्त माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मन से बाहर खड़ा है। अच्छा, ठीक है भाई, बकरा आप लोग चेक कर सकते हैं, मन से बाहर खड़ा हुआ। ये चेक कर लें भाई बकरा, कमर वगैरह भाई इसकी मैं चेक करा देता हूँ। ये चेक करें भाई, ये बकरा है इनका। बछड़े वाली कमर हुई है भाई माशाल्लाह से बकरे की। और ये भी जो है इंशाल्लाह इंस्टॉलमेंट के अंदर इसकी जो है भराई वगैरह होगी। और ये नाम क्या बताया इसका आपने? टाइगर नाम है। बकरा चेक कर लें, जिस भाई को भी समझ आता है हारिस भाई से रब्ता करें भाई। माशाल्लाह से आप लोग चेक कर लें। जो लोग अबलग बकरों का शौक करते हैं भाई, उनके लिए भाई माशाल्लाह से ये तोहफा और बेहतरीन चीज़ है। सीना वगैरह आप लोग चेक कर लें। इससे पहले जो मैंने बकरे दिखाए थे भाई वो भी कम नहीं थे, लेकिन भाई माशाल्लाह से ये दोनों जो है भाई एंड ब्यूटी है माशाल्लाह। फेस वगैरह चेक कर सकते हैं, दोनों जो है पिंक नोज के अंदर आ रहे हैं और अबलग प्रिंट के हैं। ये चेक कर लें भाई, झालर वगैरह भी बकरी की भाई माशाल्लाह से अच्छी है। और ये भी जो है भाई भराई जो होगी इनकी इंस्टॉलमेंट पे होगी। और जो भी ये तैयार हुए हुए हैं 2026 के अंदर, आप लोग खुद आइडिया लगा सकते हैं कि भाई किस लेवल पे जाएंगे ये बकरे। चेक कर लें, इनकी कमर वगैरह भी भाई मैं आप लोगों को चेक करवा दूँ। ये चेक कर लें भाई, ये माशाल्लाह बकरों की कमर है। और दांतों में क्या है वो? ये मेरे ख्याल में 4 है, वो मेरे ख्याल में 6। ये 4 है और ये 6। तो बकरा भाई इस हाइट के ऊपर और इस वेट के ऊपर जाता है तो माशाल्लाह से भाई 4 और 6 हो ही जाता है। ये शौक करने वाली चीज़ है, जिस भाई को बकरों का शौक है उनके लिए भाई माशाल्लाह से तोहफा है। और ये चेक कर लें भाई माशाल्लाह, बैक से भी भरे हुए बकरे हैं, कहीं से खाली नहीं है। अच्छा भाई, वीडियो को एंड करना था भाई, मैंने कहा एंड के अंदर कोई अच्छी सी यूनिक सी और ज़्यादा अच्छी चीज़ होनी चाहिए। तो भाई इनका छोटू उस्ताद आ गया, ये चेक कर लें भाई, छोटू सा है। और सीना वगैरह चेक कर लें। तो भाई इसकी उम्र वगैरह क्या है, कुछ बताएंगे? यार ये अभी 2 हो रहा है। अच्छा माशाल्लाह भाई, ये 2 हो रहा है। 0 साइज कोडू है। अच्छा, ये चेक कर लें भाई, थोड़ा सा आगे लाना है इसको भाई, कर लें भाई, बिल्कुल कोडू हो रहा है ये। और माशाल्लाह से अच्छा खूबसूरत बकरा है। ये बकरा सेल्फ ही अच्छा, ये सेल्फ पे रहेगा, इसकी भराई नहीं होगी। ठीक है भाई, ये सेल्फ पे रहेगा, इसकी भराई वगैरह नहीं होगी। कमर चेक कर लें भाई बकरे की। ये माशाल्लाह बकरे जो हैं भाई सारे एंड लेवल के इनके पास मौजूद हैं। जैसी चीज़ होगी भाई वैसे पैसे होंगे। और पैसे वगैरह जो है भाई आप लोगों को मैसेज करना पड़ेगा या कॉल कर लें तो भाई आप लोगों को रेट वगैरह बताएंगे। ये चेक कर लें भाई, प्योर वाइट कलर के अंदर एक गया। ये भाई माशाल्लाह हाइट में थोड़ा सा ऊंचा है। सीना इसका भी भाई माशाल्लाह चेक कर ले, कम नहीं है। बकरे जितने भी भाई दिखाएं एंड लेवल के सारे माशाल्लाह बकरे और इंतहाई खूबसूरत चीज़ है। ये चेक कर लें। और सब जो है भाई बाल हटाए हुए सबकी, क्योंकि गर्मी वगैरह है भाई, जानवर है, गर्मी लगती है। बैग चेक कर लें भाई माशाल्लाह, रानी भी माशाल्लाह से इसकी भरी हुई है। और ये सारा भाई माल था इनका। और रेट वगैरह की अब जो अपडेट है वो आप लोगों को जो है भाई कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है स्क्रीन पे,
उससे मिल जाएगी भाई। माशाल्लाह से इनका बकरों का सेटअप आप लोग चेक कर सकते हैं। और हाइट वगैरह भाई बकरे मैंने आपको सारे दिखा दिए। उसके अलावा भी माल इनके पास मौजूद है, आप लोग आके विजिट कर लें या कॉन्टैक्ट करें तो रब्ता कर लें इनसे भाई से। वीडियो को मैं एंड करता हूँ। वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली अपडेट आप लोगों तक बआसानी पहुँच सके। अल्लाह हाफ़िज़।